दीपावली आने वाली है गाइस। भाई राहुल भाई किधर है? राहुल भाई दीपावली आने वाली है, कुछ ऑफर वगैरह लेके आओ। मैं बहुत ही जबरदस्त ऑफर है। इसे मैं फोन करता हूँ, तुम्हारा लिक्विड कूलर फ्री पहुंच जाएगा, तुम्हारा जो भी रहेगा सब चीज पहुंच जाएगा। कहाँ पे लिक्विड कूलर फ्री बचा रहे हो? लिक्विड कूलर दिवाली आने वाली है तो पहले से लिक्विड कूलर के साथ ऑफर है। 50,000 का जो पीसी बिल करेगा उसको एक एयर कूलर फ्री है, 1 लाख के ऊपर बिल करेगा उसको लिक्विड कूलर फ्री है। और बाकी और भी वेराइटीज है, जैसे गेमिंग कीबोर्ड माउस, हेडफोन, स्पीकर्स, एक एयरपॉड, मोबाइल के रहते हैं वो सब एयरपॉड्स भी है। तो वो सब दीपावली पे ऑफर आने वाले हैं। ओके, दीपावली का बम्पर ऑफर निकल चुका है अभी। निकल चुका है भाई, सब चीज एकदम प्रॉपर बिल्कुल एकदम सब कुछ जा रहा है एकदम जबरदस्त पीसी बिल्ड। ओके, तो अगर आपको भी अपना ड्रीम पीसी बिल्ड कराना है तो दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। पहुंच जाएगा। ओके, पहुंचा दो बस।